जय श्री कृष्णा। यह वर्णन उस समय का है जब भगवान श्री कृष्ण हस्तिनापुर जाते हैं दुर्योधन के पास और उनसे आग्रह करते हैं, उनको समझाते हैं कि यदि वो नियम के अनुसार पांडवों के आधा राज्य दे दें या फिर वो केवल 5 गांव ही उनको दे दें तो ये युद्ध नहीं होगा, जो महासमर होने वाला था वो नहीं होगा और इस युद्ध को टाला जा सकता है। पांडव उन 5 गांवों में ही खुशी से रहेंगे और कुछ भी बैर नहीं रखेंगे। लेकिन दुर्योधन उस बात को स्वीकारता नहीं है और 5 गांव देने के लिए भी मना कर देता है। दुर्योधन को बस केवल और केवल समर ही चाहिए था। उनको चाहिए था कि वो जो है पांडवों के साथ रण में उतरे और सारा राज्य जीत कर उस पर राज करें, पांडवों को वो कुछ भी ना दें। तो इस पर जो है भगवान श्री कृष्ण नाराज होकर सभा छोड़ जाते हैं और काफ़ी नाराजगी के बाद वो वहाँ से निकलते हैं। तभी उनकी नज़र वहाँ पर दुर्योधन का जो परम मित्र था कर्ण उस पर पड़ती है, जो कि बाहर तक श्री कृष्ण के साथ चलता है और वो भगवान श्री कृष्ण उसका हाथ पकड़कर अपने रथ पर लेकर चलते हैं। तो उस समय जो है भगवान श्री कृष्ण और कर्ण के मध्य जो भी बातचीत होती है, जो बातें होती हैं, वो उसको इस कविता में वर्णित किया गया है। आशा करता हूँ कि आपको ये कविता बहुत अच्छी लगेगी और पसंद आएगी, और यदि आपको ये कविता पसंद आए तो आप इसको ज़रूर लाइक करें, शेयर करें, और जो मेरे चैनल पर नए हैं वो मेरा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें। मैं संजीव वशिष्ठ शुरू करता हूँ आज की अपनी कविता, भगवान श्री कृष्ण और कर्ण के संवाद की कविता। तो शुरू करते हैं हम आज की अपनी कविता। भगवान सभा को छोड़ चले, करके रण गर्जन घोर चले, सामने कर्ण सकुचाया सा, आ मिला चकित भरमाया सा, हरि बड़े प्रेम से कर धर कर ले चढ़े उसे अपने रथ पर। रथ चला परस्पर बात चली, रथ चला परस्पर बात चली, सामदान की टेढ़ी घात चली, शीतल हो हरि ने कहा हाय, अब शेष नहीं कोई उपाय, हो विवश हमें धनु धरना है, क्षत्रिय समूह को मरना है, मैंने कितना कुछ कहा नहीं, विष व्यंग कहाँ तक सहा नहीं, पर दुर्योधन मतवाला है, नहीं कुछ समझने वाला है, चाहिए उसे बस रण केवल, चाहिए उसे बस रण केवल, सारी धरती की मरण केवल। हे वीर तुम ही बोलो अकाम, हे मित्र हे वीर तुम ही बोलो अकाम, क्या वस्तु बड़ी थी 5 ग्राम, वह भी कौरव को भारी है, मती गई मूड की मारी है, दुर्योधन को बोधू कैसे, दुर्योधन को बोधू कैसे, इस रण को अवरोधू कैसे। भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि अब इसको जो है दुर्योधन को मैं कैसे रोकूं, और ये जो महासमर होने वाला है, जो महाभारत का युद्ध होने वाला है, उसको अवरोधू कैसे। सोचो क्या दृश्य विकट होगा, रण में जब काल प्रकट होगा। यानी भगवान श्री कृष्ण उस दृश्य को पहले ही देख रहे हैं और बताने की कोशिश कर रहे हैं कि उस समय रण का जो दृश्य होगा बड़ा विकट होगा। बाहर शोणित की रक्त धार, भीतर विधवाओं की पुकार, निरसन विरसन बिल्लाएंगे, बच्चे अनाथ चिल्लाएंगे, चिंता है मैं क्या और करूं, शांति को छिपा किस ओट धरूं, सब रहा बंद मेरे जाने, हाँ एक बात यदि तू माने। भगवान श्री कृष्ण कर्ण को कहते हैं कि यदि अब ये सब आप पर है, यदि आप मेरी एक बात मान लो तो कुछ हो सकता है। सब रहा बंद मेरे जाने, हाँ एक बात यदि तू माने, तो शांति नहीं चल सकती है, सम रागनी अभी टल सकती है, पा तुझे धन्य है दुर्योधन, पा तुझे धन्य है दुर्योधन, तू एक मात्र उसका जीवन, तेरे बल की है आस उसे, तुझसे जय का विश्वास उसे,
तू संग ने उसका छोड़ेगा, वह क्यों रण से मुख मोड़ेगा। क्या अघटनीय घटना कराल, तू प्रथा कुंती का प्रथम लाल। बनसुत अनादर सहता है, कौरव के दल में रहता है। सर चाप उठाए 8 प्रहर, पांडव से लड़ने को तत्पर। माँ का स्नेह पाया न कभी, सामने सत्य न आया कभी। किस्मत के फेरे में पड़कर, या प्रेम बसा दुश्मन के घर। निज बंधु मानता है पर को, कहता है शत्रु सहोदर को। पर कौन दोष इसमें तेरा, अब कहाँ मान इतना मेरा। चल होकर संग अभी मेरे, है जहाँ 5 भ्राता तेरे। चल होकर संग अभी मेरे, है जहाँ 5 भ्राता तेरे। बिछड़े भाई मिल जाएंगे, हम मिलकर मौन मनाएंगे। कुंती का तू ही तन्य ज्येष्ठ, बल बुद्धि सीत में परम श्रेष्ठ। मस्तक पर मुकुट धरेंगे हम, तेरा अभिषेक करेंगे हम। आरती समोद उतारेंगे, आरती समोद उतारेंगे। सब मिलकर पांव पखारेंगे। पद ऋण भीम पहनाएगा, धर्माचिप चंवर झुलाएगा। पहरे पर पार्थ प्रवर होंगे, सहदेव नकुल अनुचर होंगे। भोजन उत्तरा बनाएगी, पांचाली पान खिलाएगी। आहा क्या दृश्य शुभम होगा, आहा क्या दृश्य शुभम होगा। आनंद चमत्कृत जग होगा। सब लोग तुझे पहचानेंगे, असली रूप में जानेंगे। खोई मणि को जब पाएगी, कुंती फूली न समाएगी। रण अनायास रुक जाएगा, कुरुराज स्वयं झुक जाएगा। संसार बड़े सुख में होगा, कोई न कहीं दुख में होगा। सब गीत खुशी के गाएंगे, तेरा सौभाग्य मनाएंगे। कुरु राज्य समर्पण करता हूँ, साम्राज्य समर्पण करता हूँ। यश मुकुट मान सिंहासन ले, बस एक भीख मुझको दे दे। ये जो है भगवान श्री कृष्ण कर्ण से कहते हैं कि यश भी ले ले, मुकुट मान सिंहासन ले, बस एक भीख मुझको दे दे। कौरव को तज रण रोक सके, भूखा हर भावी सोख सके। जब इतनी बातें हो जाती हैं, भगवान श्री कृष्ण कर्ण को समझाते हैं, तो इस पर भी कर्ण को जो है कुछ व्यथा उसकी होती है, जो वो अपनी बातों को आगे रखता है और श्री कृष्ण को कहता है। सुन सुन कर कर्ण अधीर हुआ, क्षण एक तनिक गंभीर हुआ। फिर कहा बड़ी यह माया है, जो कुछ आपने बताया है। दिन मणि से सुनकर वही गाथा, मैं भोग चुका ग्लानि व्यथा। मैं ध्यान जन्म का धरता हूँ, उन्मन यह सोचा करता हूँ। कैसी होगी वह माँ कराल, निज तन से जो शिशु को निकाल। धाराओं में धर आती है, या जीवित उसे दफनाती है। सेवती मास 10 तक जिसको, पालती उदर में रख जिसको। जीवन का अंश खिलाती है, अंतर का रुधिर पिलाती है। आती फिर उसको फेंक कहीं, नागिन होगी वह नारी नहीं। हे कृष्ण आप चुप ही रहिए, हे कृष्ण आप चुप ही रहिए। इस पर अधिक न कुछ कहिए। सुनना न चाहते हैं तनिक श्रवण, यानी ये श्रवण जो कान है ये सुनना नहीं चाहते इस बात को। सुनना न चाहते तनिक श्रवण, जिस माँ ने मेरा किया जनन। वह नारी नहीं कुलपाती है, वह नारी नहीं कुलपाती थी। सर्पनी परम विकराली थी, पत्थर समान उसका हित था। सुत से समाज बढ़कर प्रिय था। गोदी में आग लगा करके, मेरा कुल वंश छिपा करके। दुश्मन का उसने काम किया, माताओं को बदनाम किया। माँ का पे भी न पिया मैंने, उल्टे अभिशाप लिया मैंने। वह तो यशवनी बनी रही, सबकी भौं मुझ पर तनी रही। वह तो यशवनी बनी रही, सबकी भौं मुझ पर तनी रही। कन्या वह रही अपरिणता, जो बीता मुझ पर बीता। माँ मैं जाति गोत्र से दीनहीन, मैं जाति गोत्र से दीनहीन। राजाओं के सम्मुख मलिन, रोज अनादर पाता था। कह शूद्र पुकारा जाता था। पत्थर की छाती फटी नहीं, पत्थर की छाती
फटी नहीं, कुंती तब भी तो कटी नहीं। मैं सुत वंश में पलता था, अपमान अनल में जलता था। सब देख रही थी दृश्य प्रथा, माँ की ममता पर हुई व्यथा। छिपकर भी तो सुधीन ले न सकी, छाया आंचल का दे न सकी। या 5 तन्या फूली फूली, दिन रात बड़े सुख में झूली। या 5 तन्या फूली फूली, दिन रात बड़े सुख में भूली। कुंती गौरव में चूर रही, मुझ पतित पुत्र से दूर रही। क्या हुआ कि अब अकुलाती है, किस कारण मुझे बुलाती है। क्या 5 पुत्र हो जाने पर, सुत के धन धन गंवाने पर, या महानाश के छाने पर, अथवा मन के घबराने पर नारियां सदैव हो जाती है, बिछड़ों को गले लगाती है। कुंती जिस भय से भरी रही, तज मुझसे दूर हट खड़ी रही। वह पाप अभी भी है मुझ में, वह साप अभी भी है मुझ में। क्या हुआ कि वह डर जाएगा, कुंती को काट न खाएगा। सहसा क्या हाल विचित्र हुआ, मैं कैसे पुण्य चरित्र हुआ। कुंती का क्या चाहता हृदय, मेरा सुख या पांडव की जय। यह अभिनंदन नूतन क्या है, केशव यह परिवर्तन क्या है। मैं हुआ धनुधर जब नामी, सब लोग हुए हित के कामी। पर ऐसा भी था एक समय, जब यह समाज निष्ठुर निर्दय किंचित न स्नेह दर्शाता था, विष व्यंग सदा बरसाता था। उस समय सुअंक लगा करके, आंचल के तले छिपा करके, चुंबन से कौन मुझे भरकर ताड़ना ताप लेती थी हर। राधा को छोड़ भजू किसको, जन्नी है वही तजू किसको। हे कृष्ण जरा यह भी सुनिए, सच है कि झूठ मन में गुनिए। धूलों में मैं था पड़ा हुआ, किसका स्नेह या बड़ा हुआ। किसने मुझको सम्मान दिया, नृपता दे महिमावान किया। किसका विकास अवरुद्ध देख, सारे समाज को क्रुद्ध देख। भीतर जब टूट चुका था मन, आ गया अचानक दुर्योधन। निर्छल पवित्र अनुराग लिए, मेरा समस्त सौभाग्य लिए। कुंती ने केवल जन्म दिया, राधा ने माँ का कर्म किया। पर कहते जिसे असल जीवन देने आया वह दुर्योधन। वह नहीं भिन्न माता से है, बढ़कर सोदर भ्राता से है। राजा रंग से बना करके, यश मान मुकुट पहना करके, बाहों में मुझे उठा करके, सारे जगत के में ला करके, सामने जगत के ला करके, कर्तव्य क्या क्या न किया उसने। मुझको नव जीवन दिया उसने, है ऋणी कर्ण का रोम रोम। जानते सत्य यह सूर्य सोम। जन तन मन धन दुर्योधन का है, यह जीवन दुर्योधन का है। सूरपुर से भी मुख मोड़ूंगा, केशव मैं उसे न छोड़ूंगा। सच है मेरी है आस उसे, मुझ पर है अटूट विश्वास उसे। हाँ सच है मेरे ही बल पर, ठाना है उसने महासमर। पर मैं कैसा पापी होऊंगा, दुर्योधन को धोखा दूंगा। रह साथ सदा खेला खाया, सौभाग्य सुयश उससे पाया। जब विपत्ति आने को है, घनघोर प्रलय छाने को है, तज उससे भाग यदि जाऊंगा, कायर कीर्तन कहलाऊंगा। कुंती का मैं भी एक तन्य, किसको जिसको होगा इसका प्रत्यय। संसार मुझे धिक्कारेगा, मन में वह यही विचारेगा। फिर गया तुरंत जब राज्य मिला, यह कर्ण बड़ा पापी निकला। मैं ही न सहूंगा विषम डंक, अर्जुन पर भी होगा कलंक। सब लोग कहेंगे डर कर कि ही, अर्जुन ने अद्भुत नीति कही। चाल करण को फोड़ लिया, संबंध अनोखा जोड़ लिया। कोई भी कहीं न चूकेगा, सारा जग मुझ पर थूकेगा। तब त्याग शील जप योगदान, मेरे होंगे मिट्टी समान। लोभी लालची कहलाऊंगा, किसको क्या मुख दिखलाऊंगा। जो आज आप कह रहे आर्य, कुंती के मुख से कृपाचार्य। सुन वही हुए लज्जित होते, हम क्यों रण में सज्जित होते। मिलता न कर्ण दुर्योधन को, पांडव न कभी जाते वन को। लेकिन नौका तट पर छोड़ चली, कुछ पता नहीं किस ओर चली। यह बीच नदी की धारा है,
सूझता न कुल किनारा है। ले लील भले यह धार, मुझे लौटना नहीं है स्वीकार। मुझे धर्माधिराज का ज्येष्ठ बनूं, भारत में सबसे श्रेष्ठ बनूं। कुल की पोशाक पहन करके सिर उठा चलूं कुछ तन करके। ये इस झूठ मूठ में रस क्या है केशव, ये सुयस क्या है। सिर पर कुलीनता का टीका, भीतर जीवन रस फीका। अपना न नाम जो ले सकते, परिचय न तेज से दे सकते हैं। ऐसे भी कुछ नर होते हैं, कुल को खाते और खोते हैं। विक्रमी पुरुष लेकिन सिर पर चलता न छत्र पुरखों का धर। अपना बल तेज जगाता है, सम्मान जगत से पाता है। ये देख उसे ललचाते हैं, कर विविध यत्न अपनाते हैं। कुल गोत्र नहीं साधन मेरा, पुरुषार्थ बस एक धन मेरा। कुल ने तो मुझको फेंक दिया, मैंने हिम्मत से काम लिया। अब वंश चकित भरमाया है, खुद मुझे ढूंढने आया है। लेकिन मैं लौट चलूंगा क्या, अपने प्राण से विछड़ूंगा क्या। रण में कुरुपति का विजय वरण, या पार्थ हाथ या कर्ण का मरण। हे कृष्ण, यही मेरी मति मेरी है, तीसरी नहीं गति मेरी है। मैत्री की बड़ी सुगत छाया, शीतल हो जाती है काया। धिक्कार योग्य होगा वह नर, जो पाकर भी ऐसा तरुवर हो। अलग खड़ा कटवाता है, खुद आप नहीं कट जाता है। जिस नर की पहा गही मैंने, जिस तरु की छा गही मैंने। उस पर न वार चलने दूंगा, कैसे कुठार चलने दूंगा। जीते जी उसे बचाऊंगा, या स्वयं आप कट जाऊंगा। मित्रता बड़ा अनमोल रतन, कब उसे तोल सकता है धन। धरती की तो है क्या बिसात, आ जाए अगर वैकुंठ हाथ। उसको भी नौछावर कर दूं, कुरुपति के चरणों में धर दूं। सिर लिए स्कंद पर चलता हूँ, उस दिन के लिए मचलता हूँ। यदि चले वज्र दुर्योधन पर, ले लूं बढ़कर उसे अपने पर। कटवा दूं उसके लिए गला, चाहिए मुझे क्या और भला। सम्राट बनेंगे धर्मराज, या पाएगा कुरुराज ताज। लड़ना भर मेरा काम रहा, दुर्योधन का संग्राम रहा। मुझको न तनिक कुछ पाना है, केवल ऋण मात्र चुकाना है। कुरुराज्य चाहता मैं कब हूँ, साम्राज्य चाहता मैं कब हूँ। क्या नहीं आपने भी जाना, मुझको न आज तक पहचाना। जीवन का मूल्य समझता हूँ, धन को मैं धूल समझता हूँ। धनराशि जोगना लक्ष्य नहीं, साम्राज्य भोगना लक्ष्य नहीं। भुजबल से कर संसार विजय, अनगिनत समृद्धियों का संचय। दे दिया मित्र दुर्योधन को, तृष्णा छू भी न सकी मन को। वैभव विलास की चाह नहीं, अपनी कोई परवाह नहीं। बस यही चाहता हूँ केवल, दान की देव सरिता निर्मल। करतल से झरती रहे सदा, निर्धन को भरती रहे सदा। तुक्ष है राज क्या है केशव, पाता क्या नर कर प्राप्त विभव। चिंता प्रभुत अतलिप हास, कुछ चाकचक्य कुछ पल विलास। पर वह भी यही गवाना है, कुछ साथ नहीं ले जाना है। मुझसे मनुष्य जो होते हैं, कंचन का भार न ढोते हैं। पाते हैं धन बिखराने को, लाते हैं रतन लुटाने को। जग से भी कभी कुछ लेते हैं, हृदय दान ही हृदय का देते हैं। प्रसादों के कनकाव शिखर, होते कबूतरों के ही घर। महलों में गरुड़ न होता है, कंचन पर कभी न सोता है। रहता वह कहीं पहाड़ों में, सैलों की फटी दरारों में। होकर सुख समृद्धि के अधीन, मानव होता निज तप क्षीण। सकता किरीट मणि में आसन, करते मनुष्य का तेज हरण। नर विभव हेतु ललचाता है, वह वही मनुष्य को खाता है। चांदनी पुष्प छाया में पल, नर भले बने सुमधुर कोमल। पर अमृत क्लेश का सिर पिए बिना, पर अमृत क्लेश का पिए बिना। आताप अधड़ में जिए बिना, वह पुरुष नहीं कहला सकता। विरहों को नहीं हिला सकता। उड़ते जो झंझावतों में, पीते सो वारी प्रपातों में।
सारा आकाश आयन जिनका, विस्तार भुसंग भोजन जिनका, हे वे ही फानी पंथ छुड़ाते हैं, धरती का हृदय जूझाते हैं। मैं गरुड़ कृष्ण मैं पक्षीराज, ना सिर पर ना चाहिए मुझे ताज। मैं गरुड़ कृष्ण मैं पक्षीराज, सिर पर ना चाहिए मुझे ताज। दुर्योधन पर विपद घोर, सकता न किसी विधि उसे छोड़। रण खेत पाटना है मुझको, अहिपास काटना है मुझको। संग्राम सिंधु लहराता है, सामने प्लेन घबराता है। रह रहकर बुझा फड़कती है, बिजली सी नसें कड़कती है। चाहता तुरंत मैं कूद पड़ूं, जीतूं कि समर में डूब मरूं। अब देर नहीं कीजिए केशव, अब देर नहीं कीजिए केशव, अब सैर नहीं कीजिए केशव। धनु की डोरी तन जाने दे, संग्राम तुरंत थन जाने दे। तांडवी तेज लहराएगा, संसार ज्योति कुछ पाएगा। हाय हाँ, एक विनय है मधुसूदन। अब यहाँ पर वो एक विनय करते हैं भगवान श्री कृष्ण से करण, और कहते हैं, हाँ एक विनय है मधुसूदन, मेरी यह जन्म कथा गोपन। मत कभी युधिष्ठिर से कहिए, मत कभी युधिष्ठिर से कहिए, जैसे हो इसे छिपा रहिए। वे इसे जान यदि पाएंगे, सिंहासन को ठुकराएंगे। साम्राज्य न कभी स्वयं लेंगे, सारी संपत्ति मुझे देंगे। मैं भी ना उसे रख पाऊंगा, दुर्योधन को दे जाऊंगा। पांडव वंचित रह जाएंगे, दुख से न छूट वे पाएंगे। अच्छा अब प्रणाम आर्य, अच्छा अब प्रणाम आर्य, हो सिद्ध समर के सिद्ध कार्य। रण में ही अब दर्शन होंगे, सार में चरण स्पर्श होंगे। जय हो दिनेश नव में विहरे, भूतल में दिव्य प्रकाश भरे। रथ से राधे उतर आया, हरि के मन में विस्मय छाया। बोले कि वीर सत बार धन्य, बोले अब श्री कृष्ण कहते हैं, बोले कि वीर सत बार धन्य, तुम सा न मित्र कोई अनन्य। तू कुरुपति का ही नहीं प्राण, नरता का तू भूषण महान। बोलो जय श्री कृष्ण की, बोलो जय श्री कृष्ण।